हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि किस तरह से जो है आप लोग फेसबुक पे जो है साउंड प्रॉब्लम अगर आप लोग को दिखा रहा होगा इस तरह से, तो आप लोग उस समस्या से कैसे निकल सकते हैं। तो चलिए देखिए, आप लोग को बताते हैं कि साउंड प्रॉब्लम अगर है तो कैसे उसको सोल्व कर सकते हैं। तो देखिए आप लोग को करना क्या है, यहाँ देखिए आप लोग वीडियो के सेक्शन में जाकर हम दिखाते हैं। देखिए इस तरह से, देखिए वीडियो तो चल रहा है मगर यहाँ पे देखिए साउंड नहीं दिखा रहा है। देखिए नहीं दिखा रहा है, तो आप लोग को करना क्या है, आप लोग को देखिए फेसबुक को आपको ओपन करना है और यहाँ देखिए आइकन आप लोग का दिया हुआ है प्रोफाइल का, इस पर आप लोग को ओके करना है। और यहाँ पे देखिए सेटिंग का दिया हुआ है, आप लोग को सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे गए और उसके बाद आप लोग को स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दिया हुआ है मीडिया, आप लोग को इस मीडिया पर ओके करना है। चलिए देखिए ओके कर दिए। अब यहाँ पे देखिए दिया हुआ है साउंड दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे वीडियो स्टार्ट ऑन साउंड दिया हुआ है, जो यहाँ देखिए बंद है। तो आप लोग को इसको इस तरह से ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद आप लोग को बैक कर देना है और उसके बाद आप लोग को मोबाइल के सेटिंग में जाना है। देखिए मोबाइल के सेटिंग में गए, अब आप लोग को देखिए यहाँ पे ऐप का है ऑप्शन, आप लोग को ऐप पर जाना है, ऐप के ऑप्शन पे जाना है। और देखिए यहाँ पे ऊपर में दिया हुआ है ऐप मैनेजमेंट, आप लोग को ऐप मैनेजमेंट पे जाना है। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग को सर्च कर लेना है फेसबुक। देखिए फेसबुक सर्च कर लिए, यहाँ पे देखिए फेसबुक आ गया। अब आप लोग को देखिए यहाँ पे दिया हुआ है परमिशन का, आप लोग इस परमिशन पे ओके करना है आप लोग को। और देखिए ये परमिशन पर ओके किए। अब यहाँ पे आप लोग को ऊपर में देखिए दिया हुआ है अलाउ का, आप लोग अलाउ कर दीजिएगा। अलाउ कर देने के बाद आप लोग को इस तरह से सबको, माइक्रोफोन को भी इस तरह से अलाउ कर देना है आप लोग को। और उसके बाद बैक कर देना है। और उसके बाद सेटिंग में फिर और एक ऑप्शन है, आप लोग को देखने मिलेगा यहाँ पे साउंड, देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन, इसको आप लोग को ओपन करना है। और देखिए यहाँ मीडिया पर इसको आप लोग थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा, हो सकता है कम होगा, तो आप लोग को जितना इसको रखना है इसको कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए हम यहाँ पे इसको चेक करते हैं हुआ है कि नहीं। देखिए यहाँ पे वीडियो के सेक्शन में गए और यहाँ देखिए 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 चलने लगा है। देखिए आप लोग यहाँ से इजी तरीके से, देखिए साउंड आ गया था, देखिए साउंड में कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि वीडियो आप लोग को पसंद आएगा। वीडियो आप लोग को पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैंने वीडियो लाऊंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं।